बेटा हुल्कू, पढ़ाई करना छोड़ और एक काम कर, जंगल से मेरे लिए भूत पकड़ ला। मुझे गांव वालों को डराना है रे। ठीक है माँ, मैं जाता हूँ रे। जानवर तक तो ठीक था, अब भूत भी पकड़ने पड़ेंगे रे इस देश में। साला कभी कभी लगता है ये मेरी माँ है ही नहीं रे। हर बार मेरा फील्डिंग सेट करवा चाहती है रे। ओए, तू भूत होगा अपने घर में रे। एक खींच के लगाऊंगा, दूसरी बार मार जाएगा। अब चुपचाप चल मेरे साथ। लगे माफियास माँ, बाहर आ रहे, देखो भूत लाया रे। अरे वाह रे भरोसी वाले, मैं तुझे स्टिंग समझी, तू तो रेड बुल निकला रे।